जब से बटर नान बना रहा हूँ सीधा ही नहीं लग रहा, ना जाने किसकी नज़र लग गई। देखना एक तो साला कच्चा भी रह जाता है इधर उधर से, यहाँ से और यहाँ से, ना जाने किसकी नज़र लग गई। भाई साहब पता करूँगा। अरे लाल मिर्ची है तुम्हारे पास? लाल मिर्ची है भाई जी? लाल मिर्ची होल है? नहीं है? चाहिए थी यार। वो बटर नान कच्चा निकल रहा 4-5 दिन से यार, और बस है सीधा भी नहीं लग रहा, टेढ़ा टेढ़ा हो रहा, कुछ नज़र लगी किसी। लाल मिर्ची फूकने की यार है नहीं है?